चिंटू, तुम क्या कर रही हो? अरे चिंटू, तुम्हारे दांत मोतियों की तरह कैसे चमक रहे हैं? वो क्यों ना हो मास्टर जी, मैं डाबर का लाल दंत मंजन जो इस्तेमाल करता हूँ। अरे वाह चिंटू, तुम्हारे कान भी बड़े सुंदर नजर आ रहे हैं। क्यों ना हो मास्टर जी, मैं अपने कानों को रोजाना ऐंठता हूँ।